हजरत सैदन इब्राहीम सलाम अपनी बीवी को और अपने बच्चे को वहाँ पर छोड़ कर आए इम्तिहान शुरू हो गया एक इम्तिहान देकर फारग ही हुए थे कि एक और इम्तिहान आ गया फिर उसमें भी आप साबित क़दम रह गए आप अपनी बीवी को छोड़कर वापस आ गए और और बाद में फ़रियाद ही नहीं की कि बारी ताल मेरे बच्चे और मेरी बीवी किस हाल में गए और तो रब के रब के रज़ा पर राज़ी थे रब के हुक्म पर छोड़ के आए थे उनका ईमान था तो वहाँ पर उनके पास जौ थे रोटी के टुकड़े थे और पानी के एक मशक थी वो एक या दो दिन में खत्म हो गई हंसता मुस्कुराता फूल जैसा बेटा आस्ता आस्ता मुरझाने लग गया माँ का हलक खुश्क हो गया छाती से दूध खुश्क होने लग गया बेटा भूख की वजह से रोने लगा बिल बिलाने लगा तो माँ से ये बात बर्दाश्त ना हो हुई वो जगह जिसको आज रब तला ने इन्ना सफ़ा वल मरवा तिनश आ रला के सफ़ा और मरवा रब तला की निशानियों में से गए ये निशानियाँ पता है क्या हैं ये निशानियाँ ये है कि जब हज़रत इसमाही प्यास की वजह से रो रहे थे तो माँ से बर्दाश्त ना हुआ आप दौड़ी सफा की तरफ पहाड़ी जाके देखा शायद कहीं से कोई पानी मिल जाए कोई चीज़ नजर ना आई आप वापस फिर मरवा पहाड़ी उस पे चढ़ती कभी सफा पे चढ़ती कभी मरवा पे चढ़ती साथ चक्कर लगाए आपने और ये आज हज के रुकन में एक वाजिब रुकन है कि सफा और मरवा पे सात साई करनी है तो ये भी निशानियां हैं रब ताला की और ये अल्लाह ताला की खास बंदी जो रब की रज़ा में राजी है उनका यह अमल रब ताला को इतना पसंद आया कि रब ताला ने हाज के वाजबात में उसको वाजब करार दे दिया कि यह भी करना लाजमी है तो जब आप सात मरतबा चक्कर लगा चुकी तो आपको ना आवाजें आई कुछ पानी के चलने की आवाजें तो आपने जब पीछे देखा तो आपका नौमोलूद बच्चा जो जमीन पे लेटा हुआ था आपको पता है जब बच्चा लेटा होता है तो जब रोता है आम रूटीन में ये होता है कि वो हाथ पैर मारता है वो एड़ियाँ रगड़ रहे थे एड़ियाँ रगड़ने में ये था कि जब एड़ी रगड़ रहे थे एड़ी रगड़ने की वजह से ज़मीन से पानी का चश्मा बह निकला तो जब आपने देखा ना कि पानी इतना वाफिर मकदार में इतना तेज़ी से निकल रहा है तो आपने रेत के साथ पत्थरों के साथ उसको रोकने की कोशिश की और ये फरमाया ये उसको कहा पानी को कि ज़म ज़म मतलब रुक जा ठहर जा कि कहीं हमें कोई नुकसान ना पहुंचा दे और यह हदीस मुबारक में मिलता है कि अगर हज़रत हाजरा रद्ल त आप अगर ये ना कहती कि ज़म ज़म कि ए पानी रुक जा तो वो पानी आज पूरी दुनिया को सैराब करता रोकने के बावजूद भी हजरत देखें कि आज इस वक़्त तक हर हाजी हज हर उम्र करने वाला बंदा जो भी वहाँ पर जाता है कितना पानी साथ लाता है कितना पानी साथ लाता है लेकिन ख़त्म नहीं हुआ यह कयामत तक चलता रहेगा ये एक नबी के पैरों की ताकत है सुबहानल्ला वो पानी कयामत तक चलता रहेगा कभी ख़त्म नहीं होगा तो आपको वहाँ पर पानी मिला और एक कबीला आबाद हुआ ये सारी बातें आपको इलम है एक कबीला आबाद हुआ और वहाँ पर वादी मक्का जहाँ पर आज बैतुल्ला शरीफ है वो आबादी वहाँ पर आबाद हुई